सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। गाइस देख सकते हो भाई जो है भाई ने बहुत बड़ी मछली पकड़ रखी है। गाइस देख सकते हो काफ़ी बड़ी मछली है भाई। भाई ने मुंह में हाथ डाल लिया मछली पकड़ने के लिए। आज बहुत बड़ी मछली है भाई, ये बहुत बड़ी मछली है। कांटा फंसा रखा है भाई ने, कांटा निकाल दिया भाई ने। मछली को लेकर आ रहा है पकड़ के हाथों से। जब तक बने रहे हमारी वीडियो में तो भाई मछली लेके आ रहा है। और गाइस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, हमारा सपोर्ट करेंगे गाइस हमें। भाई बहुत बड़ी मछली है ये भाई, पे चल भी नहीं रही है गाइस, देख सकते हो बहुत बड़ी मछली है गाइस।